हर कोई कहता है कि खुश रहो, लेकिन कोई ये नहीं बताता कैसे। हर कोई बोलता है कि मेहनत करो, पर कोई ये नहीं बताता कब तक। हर कोई कहता है कि हार मत मानो, पर कोई ये नहीं बताता कि सहना कितना है। सच ये है कि दुनिया सिर्फ रिजल्ट देखती है, प्रोसेस नहीं। तुम गिरते हो, लड़खड़ाते हो, रोते हो, किसी को फर्क नहीं पड़ता। पर जब तुम जीतते हो ना, तो वही लोग कहेंगे, देखा, मैंने कहा था, तू कर सकता है। यही दुनिया है, तुम्हें खुद को साबित करना होगा बार बार।